अरे यार गाइस, आज मैं अपनी सुपर कार चला रहा था, तभी एक डायनासोर डंपर मेरी कार को टक्कर मार देता। तभी यार मैं भी सोचता हूँ इस डंपर का पावर टेस्ट कैसे करूँ। फिर गाइस मैं बहुत सारी ईंट लेके आ गया और गाइस इन ईंटों को इसके ऊपर रख के इसका पावर टेस्ट करने वाले। इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस सबसे पहले मैंने एक ईंट इस पर रख दी। वाओ यार गाइस, ये तो इसको आसानी से लेकर चला गया। फिर गाइस देखो फाइनल, मैंने ये दोनों ईंटें भी इसी के ऊपर रख दी और अब देखते हैं ये इसको लेके जाता है या नहीं। बट गाइस, अरे बाप रे, इस डंपर का तो दम निकल गया।